हेलो मॉम्स, सर्दी शुरू होते ही क्या आपके बेबी को भी कोल्ड हो जाता है? आज मैं आपको बताऊंगी कि ऐसा क्यों होता है और इसे कैसे बचाया जा सकता है। वीक इम्यूनिटी। छोटे बेबीज का इम्यून सिस्टम अभी डेवलप हो रहा होता है, इसीलिए सर्दी जल्दी लगती है। बेबी को ओवर एक्सपोज मत करो, जितना हो सके उसको ठंड से बचाओ। सडन टेम्परेचर चेंज। गर्म रूम से ठंडी हवा में जाने से कोल्ड ट्रिगर होता है। रूम टेम्परेचर स्टेबल रखें। वायरल एक्सपोजर। कोल्ड वायरस विंटर में ज्यादा एक्टिव होता है, इसीलिए बेबी को किस करते वक्त या खाना खिलाते वक्त हाइजीन का ख्याल रखें। कभी ज्यादा कपड़े कभी कम, बेबी कंफ्यूज हो जाता है। लेयर्ड क्लॉथिंग बेस्ट होती है। ड्राई एयर। ड्राई हवा नोज को इरिटेट करती है। रूम में ह्यूमिडिफायर या पानी का बाउल रखें। मॉम्स कोल्ड कॉमन है बट केयर जरूरी है। अगर फीवर कंसिस्टेंट रहे, ब्रीथिंग इश्यू या फीडिंग कम हो जाए तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं।